तो हेलो दोस्तों, आपको हमारा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज हम आप लोगों के बीच में जो नेकबैंड लेके आए हैं वो ENC है। इसकी खास बात यह है कि जब आप इस नेकबैंड्स का बड्स हटाएंगे तो ये ऑन हो जाएगा, जब चिपकाएंगे तो ऑफ हो जाएगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि इसमें आपको टोटल 5 कलर मिलेंगे। प्रीमियम नेकबैंड, प्रीमियम क्वालिटी, प्रीमियम पैकेजिंग, ठीक है। तीसरी चीज़ कि इसमें आपको साउंड ऑफ इक्वलाइजर बटन मिलेगा, जिसमें आप 5 तरह का बेस बदल सकते हैं। चौथी चीज़ की टाइप सी जैक मिलेगा, मेटल ईयर मिलेगा, उसके साथ आपको चार्ज करने के लिए केबल भी प्रोवाइड की जाएगी। और सबसे बेस्ट चीज़ की 80 आवर्स का बैकअप भी आएगा, टोटल 80 आवर्स का। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, प्रीमियम पैकेजिंग है, 1/1 लेमिनेटेड आएगा, देख सकते हैं आप इस तरीके से। और इस पर 6 मंथ की वारंटी भी है और बहुत ही शानदार प्राइस में उपलब्ध है। ओके।